जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, हमारा शहर दिल्ली एनसीआर फरीदाबाद कश्मीर बनने की कगार पर पहुंच चुका है। यहाँ चारों तरफ बर्फबारी हो रही है, सड़क बर्फ की चादरों से ढकी। चारों तरफ जहाँ भी आपको नजर जाएगी आपको बर्फ की चादर ही दिखाई देंगी। चारों तरफ शीतलहर पहुंच चुकी है। यह हमारे फरीदाबाद शहर की पहली बारिश है। यह दृश्य किसी कश्मीर, श्रीनगर, लद्दाख से कम नहीं है। बच्चे बड़े बूढ़ों सभी को चेहरों पर खुशी दिखाई दे रही है। चारों तरफ जहाँ भी नजर जाएगी सिर्फ बर्फ की चादर ही चादर दिखाई दे रही है। बारिश के साथ ओलों का यूं बरसना, बर्फ की चादर यूं गिर जाने से चारों तरफ ठंड बढ़ने की आशंका है। बड़े बूढ़े बच्चे सभी स्नोबॉल बनाकर उनका लुत्फ उठाते नजर आ रहे हैं। आपका शुक्रिया। कृपया चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।